हेलो बच्चों, वेलकम टू आवर स्क्वायर मैग्नेट क्लासेस वंस अगेन। आज हम पढ़ने जा रहे हैं टू साउंड्स ऑफ लेटर सी। दो साउंड लेटर सी के कि सी को सा कब बोलते हैं और सी को का कब यूज़ होता है। जब सी लेटर के साथ ई, आई और वाई जुड़ जाता है तो सी लेटर का साउंड सा आता है, और सी लेटर के साथ कोई भी अदर अल्फ़ाबेट इनको छोड़ के कोई भी ई, आई और वाई को छोड़ के आता है तो उसका साउंड क हो जाता है। जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल भी बता रखे हैं, सिटी और कैट, और नीचे भी है सर्कल। सी का क्या साउंड आ रहा है स, और कार में क। थैंक यू सो मच।